हेलो गाइस, हम जा रहे हैं और मांझी क्या स्कूल के बच्चे लोग भी आए। माम के साथ सेतु खाएगा बे इधर आ 80 किलो है। कमल इधर देख लो, मम्मी तुम लोग सब आ जाओ ना इधर आ जाओ। अरे इधर आ हम लोग भी जाएंगे। सेल्फी ले लेंगे ये देखो दिखा रहे हैं स्लो मोशन में। अबे भौंक के दिखाओ बाद। आइए बिल्ली भी दिखाते हैं। बिल्ली भी यार, ये जंगली बिल्ली सिमरन के पास भी था ना, सिमरन की बिल्ली यहाँ पर। अरे नहीं, ये टॉम एंड जेरी वाला बिल्ली है।
से ना हो पाएगा। कैंटीन तो बंद है। अभी हम खाने बैठे हैं यहाँ पे, हाँ वही ढाबे पे। ये अपना मोराबादी के पास है। टेस्टी है। कैसा है मम्मी? है अच्छा है तो हम्म? अच्छा है। ये आइएगा तो ये ट्राई कीजिएगा।